देखो तार केमती गोड़े भी छोट बड़ रोचे ढिला पूरा रख पूरा ढिला आज गोटे बहुत छोट पिलाटी अच्छी तार ना पचारिया ना कौन तुम नयनिका साहू नयनिका साहू तार कौन अच्छी ना एक्चुअली पोस्चरल प्रॉब्लम टी अच्छी तो आजिकल जो आमर स्कूल हो कि आमर जो पढ़ाई रो जो टेबुल उपर डेस्क रही बस पढ़ा पड़ुची स्कूल बैग गुरा कि बहुत हेवी रोचे जहाँफल कि जो स्टूडेंट मैंने मेनली आमर नर्सरी रू स्टार्ट करी 10th जाए मैंने समस्त बॉडी सेम न था लाइक किए पतला था किए मोटा था किए हेवी था किए माने कार वेट अधिका था कार कम था तो किंतु बही क्वांटिटी समस्त सामान समस्ते से अमाउंट बही नहीं जावाक पड़ो तो से कौन हुए ना समस्त से वेट बियर करपारती से बही ओजन नहीं पारती तो तापाई कौन हुए ना पोस्चरटा खराब हो जाए पोस्चर कम खराब हुए तो जमी बहुत पतला अच्छी तो तार कौन पोस्चर शोल्डरटा पूरा राउंडेड हो जाए ये जो बेक पाखु शोल्डरटा टी राउंडेड हो राउंडेड शोल्डर बोली कहते आमर हेड लाइनटा जो आमर जो शोल्डर सीधा रहा कथा पोस्चर टी खराब है कि हेडटा फॉरवर्ड शिफ्ट हो तो फॉरवर्ड शिफ्ट हेल्ले कौन हुए ना आमर जो ट्रापिजियस मसल जो अच्छे साइड ट्रापिजियस मसल्स कहते एससीएम आउ सॉरी एससीएम मसल और ट्रापिजियस मसल स्टर्नोक्लेडोमास्टोइड और ट्रापिजियस ये प्रोलॉन्ग स्ट्रेच हो माने देखो मोटे कहूँ यहाँ नॉर्मल पोजिशन रहा बेलू ये मसला पूरा लूज हो गला सीधा रख ढिला रख हाँ ये आगू जो आसटा टाणी कन्स्टाट स्ट्रेच हो ताफल तार कौन हो नेक रे पेन हो अपर बैक पेन हो मिड बैक भी पेन हो मिड बैक कम पेन हुए ना आम मतलब बेंड हो रोचे तो ये प्रेसर आस जाऊँगी मझीरे आम प्रेसर आसाफल कि पूरा अपर बैक स्टिफ हो जाऊँगी तार प्रोलंग सिटिंग आउ गोटे सैड ठिया हो तार गोड़े भी टी इम्बालांस अच्छी शई जाओ देखो तार केमती गोड़े भी छोट बड़ रोचे लेफ्ट साइडटा टी छोट रोचे और राइट साइड लेफ्ट साइडटा टी बड़ रोचे राइट साइडटा टी छोट रोचे सेटा तो आम एडजस्टमेंट करवा फास्ट आम गोड़ स्टार्ट करवा बॉडी पूरा रिलैक्स रख ठीक है ढीला बॉडी पूरा रिलैक्स रखो ढीला बॉडी बुलिया लगे ऊपर बुलिया बॉडी पूरा रिलैक्स एपट साइड को मुंडा करो एपट साइड को मुंडा करो देखो सेपट साइड को मुंडा लेग स्ट्रेट बॉडी रिलैक्स सीधा सीधा पूरा ढिला फास्ट आम बैरियर चेक करवा कौ जगह तार प्रॉब्लम अच्छी सर्वाइकल कौ लेवल तार प्रॉब्लम अच्छी तार C4 C5 टा एक्चुअली प्रॉब्लम अच्छी जोटा कि प्रोमिनेंट एक अच्छी ताको आम एडजस्टमेंट कर ढिला पूरा रख पूरा ढिला पेट मारिक थोरासिकटा जो कहते पाइपटिक पोस्चर तार पूरा उठिक रोज नॉर्मल बॉडी ठार ये जगहटा उठिक रोज तार जहाँफल कि जो पारास्पाइनल मसल जोटा कहते स्पाइन को जोटा सपोर्ट करे तो से मसल पूरा स्टिफ हो जाए तो तार बॉडी रे प्रेशर अधिक आस बसीगला से गोड़ कर दियो पूरा रिलैक्स रख बॉडी ढीला
ढीला रखो, ढीला पूरा ढीला रखो। एबे ट्रीटमेंट और एडजस्टमेंट पर तुमको एबे केमती लागुच माने आगो अपेक्षा टिके फ्री लागुच ना नहीं? आज्ञा केमती लागुच? भल लागुच। आगुर कोन लागुला तुमको? माने जतले माने मु स्कूल को जाए माने मु बैग तो बहुत हेवी था तो एई वाला शर्ट तो मैं बहुत पिंधे तो आज तो मैम कहले तो तापर एटा ठीक बेसी फ्री लागो जब बॉडी कला पर टिके रिलैक्स लागिला एडजस्टमेंट कला पर आ टिके रिलैक्स लागोतेबो और जो जो एक्सरसाइज सिखाई सेटा करिवो ठीक अछि एक्सरसाइज करिवो एटा डेली करा न कले ठीक होबनी ठीक अछि एक तो ट्रीटमेंट करा पे आस्ता प्लस सेटा घरे कले आ टिके जल्दी ठीक हो ठीक अछि। तो हाई फाई